क्या आपके भी कंप्यूटर में साउंड की प्रॉब्लम आती है? गाइज आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज जैसे आप देख रहे हैं मैंने अपना पीसी ओपन कर लिया। आपने सबसे पहले तो अपना पीसी पे जाना है और एक मिनट, और ये देखिए इधर आपने चेक करना है कि जो केबल है ना ये बीच सेंटर वाली में लगाई हो, ग्रीन वाली में। अगर आपके किसी और में लगी है तो इसमें कर लीजिए, आपका वर्क। आपको एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, उसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे अपने साउंड में जाना है, राइट क्लिक करनी है, यहाँ पे प्लेबैक ऑप्शन ओपन करना है। और देखिए अगर आपके स्पीकर्स डिसेबल हैं तो इनको आपने अनेबल कर लेना है, तो आपका ये वर्क करने लग जाएगा। अगर आप कभी भी नहीं करता तो एक बार जस्ट इसको अनप्लग करके फिर से प्लग कर देना। तो अगर आपका नहीं हुआ है तो आगे की वीडियो आपके लिए ही है। गाइज अगर आपके वो वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है और ये थोड़ा सा ऑरेंज में आ रहा है तो आपने अपना साउंड मैनेजर ओपन करना है, राइट क्लिक करके। और आपने अगर इधर लाइन इन और अदर कुछ आ रहा है और आपने सिर्फ स्पीकर से लगाए हैं तो आपने इधर ग्रीन पैनल पे राइट क्लिक करके आपने रिकनेक्शंस में जाना है और इधर आपको स्पीकर सेलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ पे स्पीकर्स का ऑप्शन आने लग जाएगा। अगर आपने ऐसे किया और ये देखें, मैं आपको वीडियो चला के दिखाता हूँ, एक मिनट। गाइज आपको अगर कोई फिल्म चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बिलो, मैं उसकी लिंक आपको डाल दूँगा। देखिए आप मेरा साउंड आना शुरू हो गया है, आपका भी लग जाएगा। प्लीज़ लाइक माय वीडियो।